बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। उम्मीद है कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना अज़ीज़ कैटल फार्म यूट्यूब चैनल और मैं हूं शहजाद चौधरी। आज डेट है जी 3 अप्रैल 2024 और बुध का दिन है माशाल्लाह जी। तो जानवर को जो है माशाल्लाह तमाम के तमाम तंदुरुस्त और फिटफाट हैं अल्हम्दुलिल्लाह जी। अज़ीज़ कैटल फार्म पे पलाई का काम जारी है। तो सस्ती और ऑर्गेनिक पलाई जो है माशाल्लाह हो रही है। अगर कोई दोस्त अपना बछड़ा पलवाई करवाना चाहे तो मोस्ट वेलकम। अज़ीज़ कैटल फार्म के दरवाजे खुले हुए हैं। पूरे पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह डिलीवरी जो है वो होती है। हमारी कुर्बानी के मौके पे किसी दोस्त को स्पेशली आने की ज़रूरत नहीं होती। ये अली साहब का लाहौर से नुकरा माशाल्लाह जी। और ये आ गया जी सुलेमान अहमद साहब का कराची से लाल नुकरा। ये आ गया जी हबीब साहब का। चेक करें माशाल्लाह। ये शाहिद साहब की आ गई टैग नंबर 25। ये जी माशाल्लाह। ये आ गई उस्मान साहब की बछड़ी माशाल्लाह। ये उस्मान साहब का बछड़ा आ गया पांडा 35 नंबर टैग। ये शाहिद साहब का आ गया। ये जी माशाल्लाह। ये फैसल साहब का आ गया माशाल्लाह। बड़ा वीआईपी बछड़ा है ये। ये तो सिर्फ साहब का डब्बू चेक माशाल्लाह। बड़ा खूबसूरत है। अल्लाह पाक तंदुरुस्ती दे जी, तमाम जानवरों को सेहत दे। ये नवीस साहब लाहौर से। और ये आ गया जी डॉक्टर गुलाम हफीज साहब का हैदराबाद सिटी से। ये जी फैसल साहब कराची से। ये माशाल्लाह उनका आ गया। ये भी फैसल साहब का आ गया। ये जी माशाल्लाह। और ये है जी साहिद शेख साहब का माशाल्लाह। चेक करें अब लक। ये शमीम साहब कनाडा से। ये जी माशाल्लाह उनका आ गया। और ये अरफान भाई गुजरांवाला से। ये माशाल्लाह ये उनका चेक करें माशाल्लाह। ये आ गया जी आबद साहब का कराची से। ये माशाल्लाह। ये शहजाद साहब का आ गया 18 नंबर टैग। ये नदीम रुबानी साहब का आ गया। इसके सींग बनाए मक्खी शक्की की वजह से ऊपर से कवर किया हुआ है। ये खालिद साहब की माशाल्लाह।
ये खालिद साहब की जो सेल करना चाहते हैं, ये चेक है माशाल्लाह, बड़ी प्यारी और क्लास। और ये शहरयार साहब की, माशाल्लाह क्लास। ये आ गई जी हबीब साहब की, और ये रस्से शस्से चेंज हो रहे हैं। ये आ गया जी आशा साहब का, और ये आ गया जी मलक शबीर साहब लाहौर से। चेक करें माशाल्लाह जी, बड़ा खूबसूरत है नुकरा। और ये आ गया जी अली साहब सियालकोट से। ये चेक करें माशाल्लाह, ये दानियाल साहब का मुल्तान से। ये चेक करें माशाल्लाह जी, ये हैं जी अबू बकर उमर साहब का पांडा। ये है चीता माशाल्लाह। ये अबू बकर उमर साहब का आ गया 42 नंबर टैग। डेली बेस पे जानवरों को नहला रहे हैं, डेली 5-7 जानवर जो है वो नहलाते हैं, और वीडियो शीडियो भी साथ शेयर करते हैं। तो ये चेक करें माशाल्लाह, साफ़ सुथरा बेहतरीन रेशम जैसे बाल हैं इसके। ये कलीम साहब का यूएसए से, ये भी माशाल्लाह नहलाने वाला है, मट्टी बड़ी है इसके। और ये है जी फैसलाबाद से रमज़ान साहब का, ये अब्दुल बासित साहब का आ गया। ये चीज़ चेक करें माशाल्लाह सलामी। ये महमूद साहब का आ गया कराची से, चुलस्तानी माशाल्लाह। ये भी महमूद साहब का आ गया जी माशाल्लाह। ये अशरफ साहब की माशाल्लाह फीमेल प्रेग्नेंट है। और ये आ गया जी अब्दुल रहीम साहब का, ये भी अब्दुल रहीम साहब का आ गया। और ये जो है ये आ गया जी अशरफ साहब का। ये साजिद शेख साहब का माशाल्लाह जी। ये आ गया जी हारिस साहब का, टैग नंबर मेरे ख्याल में 10 है। ये जी अशरफ साहब की माशाल्लाह। ये चेक करें माशाल्लाह, फीमेल है। ये आ गया जी सुलेमान साहब का, ये शाहिद साहब का। ये बच्चा माशाल्लाह बड़ा प्यारा है, ये भी बैल बनेगा 2025 की कुर्बानी पे। और ये आसफ साहब का, ये तो माशाल्लाह लाजवाब चीज़ बनेगी। ये अब्दुल रहीम साहब का आ गया।
फीमेल आ गई है अशरफ साहब की। ये जी अजीज़ कैटल फार्म की अपनी। और ये जी बच्चे आ गए नुमान साहब का, नईम साहब संगड़ से। और ये अजीज़ कैटल फार्म की अपनी है कि माशाल्लाह चेक करें। और ये है जी अरफान भाई गुजरांवाला से, ये उनका आगे माशाल्लाह चिट्टा। ये है जी फैसल साहब का। और ये भी माशाल्लाह फैसल साहब का पटेला बड़ा खूबसूरत। चेक करें, इसकी नोज़ का कलर बड़ा प्यारा है। ये आशिफ साहब का, आशिफ साहब का जी माशाल्लाह जी चेक करें। और ये आ गया जी हबीब साहब का। और ये आ गया जी आबद साहब कराची से। और ये आ गया जी हारस साहब का, बेहतरीन माशाल्लाह। ये आसफ साहब इस्लामाबाद से माशाल्लाह। ये साहिद शेख साहब का आ गया लाल नुकरा, ये भी माशाल्लाह अच्छा बैल बन गया है, बेहतरीन चीज़। और ये आ गया जी मनीर साहब तुर्की से, ये चेक करेंगे माशाल्लाह। ये शाहिद साहब का आ गया जी। ये अब्दुल रहीम साहब का माशाल्लाह तगड़ा बैल है ये भी। ये फासेल के लिए खालिद साहब का। और ये बछड़ा जो है ये भी फासेल के लिए खालिद साहब का, जो उन्होंने लगाया हुआ है। ये जी अजीज़ कैटल फार्म का अपना आ गया, कुर्बानी के लिए रखा है हमने अपनी माशाल्लाह बड़ी आउट क्लास चीज़। ये शमीम साहब की आ गई बछड़ी। और ये आ गई जी अदनान साहब की। और ये भी अदनान साहब की माशाल्लाह। ये अदनान साहब की बछड़ी माशाल्लाह जी। ये आ गया जी साहिद शेख साहब का, लाजवाब चीज़, बड़ा प्यारा। इसका भी नोज़ का पिंक कलर जो है वो बड़ा प्यारा खूबसूरत है। वैसे भी अबलक कलर भी माशाल्लाह बड़ा वाइट और बेहतरीन चीज़। ये जी चौधरी जहांगीर साहब लाहौर से। और ये आ गया जी अदनान साहब कराची से। ये भी अदनान साहब का कराची से। ये अब्दुल अस्तार साहब फ्राम फैसलाबाद सिटी से। अब्दुल अस्तार साहब का ये माशाल्लाह चोलस्तानी बड़ा तो बछड़ा है। और ये अब्दुल लतीफ़ साहब का, ये भी माशाल्लाह एक नायाब किस्म का लाजवाब चीज़ बनेगी इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक सेहत और तंदुरुस्ती दे इसको और तमाम जानवरों को और उनके मालकान को जी। बाकी माशाल्लाह ऑल ओके है माशाल्लाह, जानवर सारे तंदुरुस्त और फिट फाट हैं। छोटी सी वीडियो, इसको लाइक करें, शेयर करें, दुआ में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो सुबह मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।